हेलो वेलकम बैक गाइस। तो आज मैंने न्यूज़ देखी थी, एक गाड़ी आई है हमारे सिटी में, एक लौती है वो गाड़ी। आज मैं जा रहा हूँ वो गाड़ी खरीद के सिटी में अपना रोड़ा जमाऊंगा। मैंने अपने उठाए रॉयल एनफील्ड की बाइक और मैंने कल पढ़ा मस्ती में जाऊंगा मैं, ऐसे गाड़ी लाऊंगा मैं, गाड़ी ले लेके आऊंगा मैं, आऊंगा गोल्डन फॉर्च्यूनर। इस शहर में मेरा दबदबा रहेगा गोल्डन फॉर्च्यूनर में। कल हमारे शहर में एक और गाड़ी आने वाली है, वो है गोल्डन कार। वो भी हम खरीदेंगे और आप लोगों को दिखाएंगे। चलो हम पहुंच चुके हैं अपने सेंटर पे। अब जाके हम पैसों की डील करते हैं। तो पैसों वाली क्लिप मैं आपको नहीं दिखाऊंगा क्योंकि पैसे बहुत हैं मेरे पास। अब देखते हैं गाड़ी कैसी है हमारी, देखेंगे गाइस। हमारी गाड़ी गोल्डन फॉर्च्यूनर। मैं अपनी गाड़ी लेके निकल चुका हूँ गाइस, जा रहा हूँ मैं। अब स्टंटिंग करेंगे, स्टंटिंग। मैं निकल चुका गाइस। भाई मैं बिल्कुल मजे में गाड़ी चला रहा था। पार्टी वाले सीन भी आपको नहीं दिखा सकता। मेरे 2-3 बार एक्सीडेंट होते होते बच गया। फिर मैं आ चुका था हाईवे पे और यहाँ पे मेरे साथ बहुत गलत होने वाला था। जैसे ही मैं हाईवे पे चढ़ा, वैसे ही मेरी गाड़ी आगे जाके दीवार में चढ़ गई। फिर थोड़ी देर बाद हम रिपेयरिंग सेंटर से वापस लाएंगे। फिर देखिएगा आप हमारी गाड़ी। तो गाइस अब हमने गाड़ी रिपेयर करवा चुकी है, हमने गाड़ी रिपेयर करवा दी है और अब हम करेंगे स्टार्टिंग। गाइस देखो गाड़ी में कैसे उछाल रहा हूँ। गाइस गाड़ी ऐसे किसी से नया उछलती है, ये बस हम ही कर सकते हैं। गाइस जैसे मैंने स्टंटिंग स्टार्ट की वैसे पोल्स आ चुके थे। पोल्स आ चुके थे, इस वजह से मेरे को यहाँ से निकलना पड़ेगा। फिर भी मैंने ड्रिफ्टिंग करके गाड़ी सीधी कर ली एंड देन मोड़ के फिर मैं जाऊँगा। पोल्स मेरे पीछे लग चुकी थी गाइस। अब हम यहाँ पे भी करेंगे स्टंटिंग। यहाँ पे भी मैंने मारी ड्रिफ्ट। एक पुलिस वाला तो मेरी गाड़ी के नीचे आने वाला था। चलो बाय बाय बाय, थैंक यू। लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब गाइस।